अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। जैसा कि हमने आपको कहा था कि नेक्स्ट जो फ़ाइनल डेस्टिनेशन हमारी समानी वाटरफॉल है वो आपको दिखाएंगे। तो ये आप उसका नीचे उतरने का, पहाड़ी से नीचे उतरने का मंज़र आप देख सकते हैं। काफ़ी ख़तरनाक भी है और यहाँ पे सिर्फ़ एक बंदा एक वक्त में नीचे उतर सकता है और एक पाँव रखने की जगह है। आई वॉज़ लिटरली स्लिप्ड एज़ यू कैन सी देर। बर बचत होगी, शुक्र है अल्लाह का। Viewers, as you can see, we finally reached at our final destination, Samani waterfall, and I was too much excited to be there with my friends and cousins. We enjoyed it a lot. Please like and subscribe, and thank you for watching the video. Also press bell button for new videos notification.